और जुबली पार्क 3 मार्च का सजावट। थर्ड मार्च में जुबली पार्क सज धज के तैयार है दुल्हन की तरह। ये जुबली पार्क 3 मार्च के लिए जेआरडी जी का, जमशेदजी नौसारजान जी टाटा जी का आज बर्थडे 3 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। इसी के उपलक्ष्य में सज धज के तैयार है। काफ़ी सुंदर दृश्य है, देख सकते हैं। खूबसूरती, पेड़ पौधा लाइट से जगमगा रहे हैं। काफ़ी सुंदर मनोरम दृश्य। डाल दिया अपना बात। आज ही ने गाड़ी लेकर के मिल करके